हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे उत्तर प्रदेश का मौसम और आपके ज़िले का हाल कैसा रहने वाला है। उत्तर प्रदेश के कौन कौन से ज़िले में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की जा रही है। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों ले चलते हैं, आपको बताते हैं उत्तर प्रदेश का मौसम कैसा रहने वाला है। उत्तर प्रदेश में मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। आपको बता दें यूपी के कई जिलों में लोगों को चिलचिलाती गर्मी से राहत मिली है। यूपी में आने वाले 3 से 4 दिनों तक भारी बारिश का पूर्वानुमान लगाया गया है। आपको बता दें पूर्वी यूपी और पश्चिमी यूपी के कुछ स्थानों में गरज और चमक के साथ भारी बारिश की संभावना जताई गई है। आपको बता दें मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में 30 अगस्त तक पश्चिमी यूपी के और पूर्वी यूपी में ज़्यादातर जगहों में बारिश होने की संभावना व्यक्त की गई है। आपको बता दें उत्तर प्रदेश का मौसम एक बार फिर करवट लेने जा रहा है। यहाँ कई जिलों में तेज बारिश के साथ पूर्वानुमान लगाया गया है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया गया है। आपको बता दें उत्तर प्रदेश में 30 अगस्त को भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। आपको बता दें उत्तर प्रदेश के वो कौन कौन से जिले हैं जिनमें भारी बारिश, आंधी तूफान आने की संभावना व्यक्त की गई है। वो जिले हैं फिरोजाबाद, कासगंज, बदायूं, रामपुर, मुरादाबाद, बरेली, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, शाहजहांपुर, हरदोई, सीतापुर, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कन्नौज, कानपुर देहात, लखनऊ, बाराबंकी, फैजाबाद, सुल्तानपुर, अमेठी, रायबरेली, फतेहपुर, कानपुर नगर, बांदा, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, प्रतापगढ़, संत कबीरनगर, मिर्ज़ापुर, सोनभद्र, चंदौसी, वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर और उसके आसपास के इलाकों में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताओ। धन्यवाद।